हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल स्टडी विद टारगेट। आज की वीडियो में बात करेंगे हम आपके इग्नू रिक्रूटमेंट जो टाइपिंग की पोस्ट है उसके बारे में। तो लगभग कैंडिडेट के मन में बहुत से सवाल थे, किसकी टाइपिंग कब होगी, क्या इसमें कौन सी लैंग्वेज में आपकी टाइपिंग होगी, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और आपके एडमिट कार्ड आपको कब तक देखने को मिलेगा और एग्जाम सिटी आप कब चेक कर पाएंगे, और इसमें रिजल्ट आने के बाद आपको कितना टाइम मिलेगा टाइपिंग के लिए, और अभी हमारे पास कितना वक्त है, तो पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखते हैं। सबसे पहले हम एग्जाम डेट के बारे में वैसे भी मैं आपको बता चुका हूँ, तो आप वापस मैं आपको बता दूँ। तो एग्जाम डेट आपके लगभग अभी ऑफिशियल तो कोई नहीं है, पर जो एनटीए की जो एग्जाम प्रोसेस है उसको देखते चले तो आपको लगभग मई के लास्ट वीक तक आपके एग्जाम होने के चांस बन सकते हैं। मई के लास्ट वीक या फिर जून के फर्स्ट वीक में, ये आपको मानकर चलना है। और आपके एग्जाम सिटी लगभग जिस दिन आपके एग्जाम है उससे लगभग 5 दिन पहले आप लगभग अपने एग्जाम सिटी चेक कर पाएंगे, क्योंकि ये एनटीए का पूरा रूल है। यानी कि एग्जाम सिटी आप लगभग 5 दिन पहले ही चेक कर पाएंगे और एडमिट कार्ड आप लगभग 3 दिन पहले डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये आपको प्रोसेस समझ में आ गया। और आपको लगभग यानी कि रिजल्ट कब तक आता है, तो देखो एनटी का लगभग हर किसी लगभग एग्जाम का प्रोसेस यही रहा है कि लगभग रिजल्ट लगभग 40 से 50 दिन के अंदर आपको लगभग रिजल्ट दे देता है। तो आगे भी लगभग इसी यानी कि बहुत सारे एग्जाम एनटी कंडक्ट करवा रहा है, तो निश्चित तौर पर आपको लगभग 50 दिन के आसपास आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और टाइपिंग के लिए आपको कितना समय मिलेगा, तो देखो रिजल्ट आने के बाद आपको टाइपिंग के लिए 15 से 20 दिन का समय आपको मिल सकता है, क्योंकि केवीएस के एग्जाम में जो केवीएस का एग्जाम है वो एनटीए जो एजेंसी है वो कंडक्ट करवा रही है। तो निश्चित तौर पे आपको उसमें लगभग केवीएस के एग्जाम में लगभग जेएसए की पोस्ट है, उसमें लगभग 15 से 20 दिन का समय मिला है टाइपिंग के लिए। तो उसमें भी आपको लगभग 15 से 20 दिन का समय मिल सकता है रिजल्ट आने के बाद। तो आपको अभी से अपनी तैयारी करते हुए चलना पड़ेगा, तभी आप एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। यानी कि अभी आपके लगभग 2.5 से 3 महीने का आपके पास समय बचा है। तो निश्चित तौर पर आप आराम से अपनी प्रैक्टिस टाइपिंग की कर सकते हैं और एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। अभी ये सबसे बड़ा डाउट है कि एग्जाम में कौन सी लैंग्वेज में टाइपिंग होगी। देखो आपके नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, मैं पेज नंबर 8 में किसी ने मुझे कमेंट भी किया था। देखो इसमें लगभग दोनों ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, यानी कि आपको जिसमें आपकी इच्छा है तो आप उसमें आप टाइपिंग कर सकते हैं। यानी कि इंग्लिश में भी आप कर सकते हैं और हिंदी में भी कर सकते हैं। यानी कि आपको लगता है कि मैं इंग्लिश में टाइपिंग कर सकता हूँ, तो आप इंग्लिश में करने के लिए आपको ज़्यादा आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप वहाँ पे आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप किस में आप टाइपिंग करना चाहेंगे। जिसको हिंदी पसंद है वो हिंदी करेगा और जिनको इंग्लिश पसंद है वो इंग्लिश करेगा, पर दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपको करना पड़ेगा। जैसे नहीं कि आपको दोनों सब्जेक्ट करना है, एक सब्जेक्ट आप कर सकते हैं, एक सब्जेक्ट। तो ये पूरी अपडेट है। अगर और कोई आपको जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।